सो हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। आई होप यू डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। सो आज मेरी गाड़ी में कुछ काम है जो दिखाना चाहता हूँ मैं क्या है। सो ये आप देख पा रहे हो, ये देखो। हाँ ये देखो, ये एंगल सही है, देख पा रहे हो। एकदम मेरा ख़त्म हो चुका है टायर, तो बहुत ज़्यादा क्रैक भी आ चुके हैं। तो अब मुझे टाइम है इसका चेंज कराने का। हालांकि मैंने इसको काफ़ी चलाया है, कुछ 23,000 किलोमीटर चलाया, बट उसकी लाइफ ख़त्म हो गई है। तो निकल चुके हैं ऑन द रोड। टाइम हो रहा है 6:00 और यार मुझे शायद और मुझे ऐसा लग रहा है कि काम नहीं हो पाएगा, क्योंकि ना इस टाइम पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है और आज संडे भी है। होपिंग फॉर द बेस्ट। गणपति बप्पा मोरया। ओके चलो यार, नहीं होगा, एक राइड हो जाएगी अपने। होप फॉर द ऑलवेज बेस्ट। बाप रे बाप, व्हाट है भीड़, भयंकरा है भीड़ है, भयंकरा। एक होती भयंकरा, एक होती महाभयंकरा, एक होती है अति भयंकरा। एक अति के बाद भी होती प्रति भयंकरा। भाई साहब, ये तो पूरा रास्ता ही चौपट है, सिर्फ तेल फूकेंगे मेरे बस, बाकी कुछ नहीं। एक ट्रैफिक से निकले तो दूसरे में फंस गए। My darling dear, you're never here when I'm in pain, you hide in this. काफ़ी नज़दीक आ चुके हम। इधर भी शॉप, बट मैं जनरली इससे लगवाता हूँ, मैं यश टायर से। ये चढ़ाई चढ़ के आता है। I used to run with you through the great big leaves, laughing you went. पीछे का नहीं, आगे का चाहिए। 110-70। हाँ यही आगे का चाहिए। हाँ, कब का है टायर, कितना पुराना है? पुराना नहीं, फ्रेश माल है। मैं तो 6-24 ना, हाँ यही है। वो भी 24 का। तो आ गए हैं टायर की शॉप पे। इसका नाम है यश टायर्स। ये यश टायर नाम है। और मैंने टायर भी ले लिया, देख लिया होगा आपने। अब देखो, भाई साहब, भीड़ देख रहे हो सामने, मेरा तो दिमाग ख़राब हो चुका है।
भाई साहब सबने घुसेड़ मारा है, कोई ना कोई कहीं ना कहीं से घुस के ही बैंड बजाई पड़ी है यार। मेरी तो हिम्मत नहीं हो रही अभी आगे, तो भयंकर ट्रैफिक है जो कि दिख ही रहा है मुझे। सच में यार आज का दिन तो भाई साहब क्या ही बोले अब। वही है अपने बाइकर्स की लाइफ, लेफ्ट से निकलते जाओ गिरते पड़ते गिरते पड़ते, और तो कोई तरीका नहीं निकलने का। You meant the world to me. सब लोग मेरे आगे चैनल का नाम पढ़ रहे हैं। फाइनली काफ़ी लड़ झगड़ के भीड़ से निकल पाए हैं, ज़्यादा भीड़ नहीं रहती है, जो भी भीड़ थी उस साइड थी। कोई नहीं, जो भी है सही है भाई, यही तो मज़ा है। राइडिंग इज़ ऑलवेज व्हाट टू से यार, राइडिंग इज़ ऑलवेज अ प्लेजर। बट बाइक भी अच्छी होनी चाहिए यार, ऐसा नहीं कि कोई बाइक लेके आ। किसी बाइक को मैं बुरा नहीं बोल रहा हूँ, बट यार हर की एक ड्रीम होती है कि मुझे इस बाइक से ही राइड करना है। तो मेरी जो ड्रीम बाइक थी वो मेरी KTM Duke 390 थी, वो मैंने ले ली। अभी मुझे आगे कुछ ऐसा दिखता नहीं है कि मुझे लेनी चाहिए। तो टायर लगवा लिया मैंने, कुछ 4845 रुपीज़ लगे। और ये देख पा रहे हो, ये मैंने जो पहना ये राइनॉक्स का वेपर प्रो बेस लेयर है। सच में यार सही चीज़ है, कुछ भी स्मेल नहीं आ रही है, कुछ भी स्वेटिंग नहीं है, मज़ेदार।